एक दिन रवि ने नया स्मार्ट फ्रिज खरीदा जो बोल सकता था। रवि ने पूछा, फ्रिज आज क्या बनाऊं? फ्रिज बोला, तेरा दिमाग, क्योंकि खाने को तो कुछ बचा ही नहीं। रवि बोला, ए फ्रिज, तू मेरी बीवी से ज्यादा बोलता है। फ्रिज बोला, कम से कम मैं ठंडा तो रहता हूं, तेरी बीवी की तरह गर्म नहीं। रवि गुस्से में बोला, अब तेरी वाईफाई निकाल दूंगा। फ्रिज हंसकर बोला, तब तो तेरी बीवी को बता दूंगा कि रात को तूने आइसक्रीम खाई थी। रवि चुप। अब वो फ्रिज से भी डरता है और बीवी से भी।